राम मंदिर जाओगे या अस्पताल जाओगे? कहते हैं गाय का गोबर खाने से कैंसर ठीक होता है। तो बताओ भक्तों, इलाज के लिए विदेश क्यों जाते हो? समझो जरा। ये सब हम लोगों को भगवान के नाम पर गुमराह कर रखा है। और जब यही लोग कहते हैं धन दौलत त्याग कर भगवान की शरण में आ जाओ, और खुद कहीं पर भागवत कहने जाते हैं, लाखों रुपये लेते हैं। ये मायाजाल ही तो है। भगवान की शरण में जाने का मतलब ये थोड़ी है कि अपने शरीर का ध्यान छोड़ दो। जो शरीर भगवान ने दिया है उसकी सेवा भी तो ईश्वर सेवा है। जब बुखार आता है तब राम की जगह दवा ढूंढते हो। जब जीवन भर की परेशानी हो तब बाबा का झूठा गोबर इलाज क्यों बन जाता है? गाय पूज्य है, इसमें कोई दो राय नहीं।